गुड इवनिंग फ्रेंड्स। आज मैं आपको एक रोज़गार की नए अवसर बताने जा रहा हूँ। रोज़गार में आपने बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी, पर मैं आज आपको एक नई चीज़ें दिखाने जा रहा हूँ जो कि बिल्कुल आसान और बहुत ही बिना खर्च के एक आप किसी भी सिस्टम या कंप्यूटर के मदरबोर्ड को आप आसानी पूर्वक आप उसको ठीक कर सकते हैं। मतलब आप उसको बना सकते हैं, उसको रिपेयरिंग कर सकते हैं। उसके लिए आपको बहुत सारी चेकअप करने के लिए बहुत सारे इक्विपमेंट्स की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। सिर्फ एक इक्विपमेंट्स है जिससे आप उसको डायग्नोसिस कर सकते हैं। जिस तरह से किसी चीज़ को डायग्नोसिस इंसान की डायग्नोसिस के लिए आप कई तरह की मशीनें होती हैं, उसी प्रकार से हमारे सिस्टम के जो मेन बोर्ड होता है, जो जिसको बोलते हैं मदरबोर्ड को डायग्नोसिस करने के लिए एक सिंपल सा एक इक्विपमेंट्स है और बहुत ही छोटा सा इक्विपमेंट्स है। आप ध्यान दीजिएगा इसमें। आप एक तरह से मान लीजिए आपके कंप्यूटर में मदरबोर्ड में कुछ प्रॉब्लम होता है, उसको फाइंड आउट करने के लिए सिर्फ आपको 350-400 रुपये का एक इक्विपमेंट्स है जो कि आपके पीसीआई स्लॉट में लगता है और वो तुरंत ही आपको बता देता है कि आपके किस पार्ट में कहाँ पे प्रॉब्लम्स है। प्रॉब्लम्स डिटेक्ट करने के लिए बहुत सारे नंबर्स होते हैं। नंबर्स को आप कैसे जानेंगे, इसके लिए मैं आपको विस्तार रूप से बताने जा रहा हूँ। आप पहले इस चीज़ को ध्यानपूर्वक देखेंगे कैसे होता है, ये चीज़ें कैसे की जाती है। आपको मैं वन बाय वन स्टेप बताता हूँ, ठीक है। बेसिकली दिस इज़ द आइटम, दिस इज़ कॉल्ड, इसको आप ध्यानपूर्वक देखें। ये है आपका डायग्नोसिस मशीन, ठीक है। ये डायग्नोसिस मशीन बेसिकली ये बहुत ही चीप रेट में आता है, 350-400 रुपये के करीब में आता है। ये एक ऐसा इक्विपमेंट है, ये ऐसा एक आपके लिए एक ऐसा वरदान है जिससे आप नॉर्मली मदरबोर्ड को आसानी पूर्वक सही कर सकते हैं। इसके लिए आप कुछ नहीं करना है, आपको बस आप मदरबोर्ड को आप खोल लीजिए। खोलने के बाद आप पीसीआई स्लॉट को देखिए। पीसीआई स्लॉट नॉर्मली आज के डेट में एक या दो करके एक न एक पीसीआई स्लॉट होते ही होते हैं। उस पीसीआई स्लॉट में केवल क्या है, इसको आप सिंपली इस चीज़ को देखिए, बिल्कुल इसके घाट बने हुए हैं। इस तरह से इसको केवल आपको इसमें इनबिल्ट कर देना है। ओके, जैसे आप इनबिल्ट कर देंगे, इसको इनबिल्ट करने के बाद इसमें पावर सप्लाई देंगे। पावर सप्लाई देने के बाद आप इस पे देखेंगे, ये यहाँ पे नंबर सिस्टम है। ओके, नंबर सिस्टम पे क्या है, यहाँ पे आपको अभी दिख रहा है 00 करके दिख रहा है, 4 जीरो दिख रहा है। 40 मतलब आपको अलग से बताया जाएगा कि ये 40 के बाद आपको कैसे इसमें डायग्नोसिस करना है। इसमें डायग्नोसिस करने के लिए इसको एक वन बाय वन करके आपको एक नंबर्स आएंगे। नंबर्स के लिए आपको हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स पे देखिएगा कि आपको नंबर्स के बारे में बताया गया है कि कौन सा नंबर किस चीज़ को डिटेक्ट करता है, कहाँ पे प्रॉब्लम है, कहाँ पे इश्यूज़ है। उस इश्यूज़ को तुरंत वहाँ बताएगा कि इस नंबर से इस इशू से यहाँ से इस प्रॉब्लम का मतलब मेन प्रॉब्लम इस मदरबोर्ड में कहाँ पे है। वो आपको देखने के लिए सिर्फ इस पे नंबर पे आपको ध्यान देना है। जैसे ही आप इस पे पावर इसमें डालेंगे, ये ऑटोमेटिकली ऑन हो जाएगा। ऑन होने के बाद यहाँ पे नंबर डिटेक्ट करने लगेगा। नंबर डिटेक्ट करने के बाद यहाँ पे कुछ नंबर डिस्प्ले में आ जाएगा और इस डिस्प्ले नंबर्स को देख के आप अपने मदरबोर्ड को ठीक कर सकते हैं। देखिए, बिल्कुल आसान तरीका है। इस तरह से आप अपने मदरबोर्ड को आप बहुत आसानी पूर्वक आप इसको बना सकते हैं और अपने कंप्यूटर को घर बैठे आप इसको ठीक कर सकते हैं। इसके और या अगर बिज़नेस के पर्पज़ से लेते हैं तो बेसिकली देखिए, इसको बनाने का अगर आप सिंपली आप जाएंगे किसी भी मैकेनिक के पास, तो नॉर्मली आपको 300 से 400 रुपये 500 रुपये नॉर्मली केवल खोलने और केवल छूने का चार्ज लेते हैं वो। आप घर अगर आप बिज़नेस के पर्पज़ चाहते हैं तो आपको मैं बता दूं कि ये आप किसी भी कस्टमर से इस तरह से आप चेक करके, अगर इसकी कोई ज़्यादा क्रिटिकल प्रॉब्लम हो तो इसके लिए आप ज़्यादा चार्जेस कर सकते हैं। नॉर्मल अगर प्रॉब्लम हो तो आप फिर भी आप 500-600 रुपीज़ चार्जेस आप कर सकते हैं। ये हमारा है डायग्नोसिस इक्विपमेंट। इस इक्विपमेंट्स को अगर परचेज़ करना हो तो इस डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी देख सकते हैं, इसको परचेज़ भी कर सकते हैं और घर बैठे आप अच्छे से अच्छी खासी इनकम कर सकते हैं। देखिए, अगर दुकान में हो या घर पे हो, आप घर पे भी मदरबोर्ड को खोल के आप इसको देख सकते हैं। बेसिकली इसमें जो नंबर आते हैं वो नंबर ही सबसे इम्पॉर्टेंट होते हैं। इस नंबर्स को ही आपको देखना पड़ेगा।
जैसे ही इसमें आप पावर इंसर्ट करेंगे, पावर यहाँ पे पावर लगता है, इस पावर को आप डालेंगे SMPS के माध्यम से, यहाँ पावर इंसर्ट करेंगे। देन आपके एक पावर के साथ साथ एक अर्थ भी आता है, ठीक है। इस पॉइंट को अर्थ में डालेंगे, ठीक है। और जैसे ही पावर को ऑन करेंगे प्रोसेसर लगा के, प्रोसेसर शुड बी देयर, ओके, अदरवाइज इट कैन नॉट बी डिटेक्ट। रैम शुड बी देयर एंड रैम भी होना चाहिए, प्रोसेसर होना चाहिए और यहाँ पे पावर सप्लाई होना चाहिए। ये चारों चीज़ लगाने के बाद आप इसको आसानीपूर्वक हैंडल कर सकते हैं और इसको बना सकते हैं। मेरी तरफ से अभी इतना ही जानकारी दे रहा हूँ बॉस। अगर आगे ज़्यादा जानकारी चाहिए तो आप हमारे साथ कंटिन्यू बने रहिए, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, हमारे साथ जुड़े रहिए। आपको मैं सारी चीज़ें बताऊँगा। अगर आप नंबर्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में देखिए, अदरवाइज़ मैं आपको 1 बाय 1 नंबर्स भी बताऊंगा और इसको बनाने भी बताऊंगा कैसे इसको रिपेयर किया जाता है। धन्यवाद दोस्तों, थैंक यू, गुड नाइट।